Well, hello guys. मैं धनंजय मिश्रा, आपका मोटिवेशन स्पीकर. Well, first of all, I want to ask you a question. Why do you sneeze? Achoo! Oh my God. Okay, come on. Well, पहले तो ये जो माइक्रोबैक्टीरियाज होते हैं हमारे एनवायरनमेंट में, जब हम इनहेल करते हैं वो आने की बॉडी के अंदर एंटर करने की कोशिश करते हैं, लेकिन ये नहीं हो पाता. उस टाइम क्या होता है ना, एंटर तो कर लेते हैं लेकिन उससे पहले ब्रेन को मैसेज पहुंच जाता है कि कोई भी फॉरेन मटेरियल हमारे बॉडी में एंटर कर रहा है. तो ब्रेन फटाक से मैसेज देता है कि जस्ट गो फॉर स्नीज कर दो, बाहर निकल जाता है. एंड ये स्नीज हमारे बॉडी के लिए भी अच्छा है. इनिशियल स्टेज तरह के डिजीजेस बॉडी में एंटर करने से पहले बाहर निकलता है. ठीक उसी प्रकार हमारे लाइफ में जो हमारे ड्रीम है वो हमारे अंदर ही है. तो हमें क्या करना है, बस स्नीज कर देना है, बाहर निकालना है. क्वाइट एंड सिंपल. वेल, ये जो ड्रीम है ना, ये हमारे अंदर सीमित नहीं रहना चाहिए. सही बात है कि नहीं? जो कोई भी ड्रीम करता है, मतलब जो ड्रीम देखते हैं, ट्राई टू अचीव इट. दिस इज क्वाइट एंड सिंपल. लाइफ में जो आपने ड्रीम किया उसके हिसाब से काम भी तो करना चाहिए. अगर काम नहीं करोगे तो सक्सेस कैसे सोचोगे, सक्सेस पाना कैसे चाहोगे आप? समझ रहे हो? तो ठीक है, जो ड्रीम किया ट्राई टू इम्प्लीमेंट ऑन द सेम डे इटसेल्फ. और नथिंग प्रॉपर माइंडसेट चाहिए उसके लिए, प्रॉपर प्लानिंग चाहिए. ड्रीम तो कर लिया, कैसे अचीव करना है उसके हिसाब से प्रॉपर प्लानिंग भी तो करना है. पहले भी मैंने कई सारे वीडियोस, मतलब 2 वीडियोस बनाए होंगे, प्लानिंग के ऊपर भी बनाए होंगे, ठीक है, so देख लीजिएगा. थिंग इज दैट ड्रीम अगर करते हैं ट्राई टू इम्प्लीमेंट. मैंने एग्जाम्पल दिया स्नीज का. अगर ड्रीम को अगर हमारे अंदर सीमित रख देते हैं तो यही ड्रीम हमें डिस्करेजमेंट भी कर सकता है, क्योंकि वी आर ह्यूज थिंकर्स. हम अच्छा सोचते हैं लेकिन अच्छा कर नहीं पाते. इसके लिए डिप्रेशन में जा सकते हैं, फ्रस्ट्रेशन हो सकता है, कई सारे ऐसे चीज़ें हो सकती है. कई वीडियोस में भी आपने भी देखा होगा कि कई सारे लोग ऐसे हाथ पकड़ के दिमाग पर हाथ रख के बैठे होंगे. दे आर नॉट एबल टू अचीव, बट वी हैव दिस अपॉर्चुनिटी. And nothing. If you can dream big, you can achieve big. सिर्फ प्लानिंग की ज़रूरत है एंड प्रॉपर माइंडसेट. ड्रीम कर लिया, प्लानिंग बनाओ, गोल को अचीव करो. दिस इज ऑल अबाउट. तो स्नीज का जैसे मैंने एग्जाम्पल दिखाया, उस टाइप का कई वीडियोस में ऐसे बनाते रहूँगा. इफ यू लाइक दिस वीडियो, प्लीज लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब. थैंक्स फॉर वॉचिंग. थैंक्स अ लॉट.